बर्तमान बड़ खबर जहाँकि पानीपाग को नहीं नुआ अपडेट। बंगोपसागर में घूर्णिबलय प्रभाव आज 16 जिले में बिजुली घड़घड़ी सह अति भीषण वर्षा नहीं संभावना। राज्य को मारी आसुची लघुचाप पर लघुचाप आसुची पुणी सीरीज लघुचाप पुणी हेबा अति भीषण वर्षा। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुंट आज ताजा खबर। तेज यहाँ कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन आज भिडियो रे आपण मैंने जानीपर। तेज आपण मैंने जानापी वीडियो को शेष पर्यटन देखु। ता पूर्व वीडियो गोटे लाइक करने सहित अलग सांगसाथी मान को शेयर करनी। जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ वीडियो देखुं पूर्व केबे भी आमर ये चैनल को सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखि। तेज राज्य में गत 2 दिन हम मेघुआ पाग रहा केतक स्थान में वर्षा होइछे। तेबे एभली पाग आसंता अक्टोबर 9 तारिख तथा कुमार पूर्णिमा जाए लागि रहिबा सह वर्षा संभावना थिबा नै पानीपाग विभाग पक्षरु पूर्वानुमान कर जाइछे। बंगोपसागर में आसंता 2 सप्ताह पर्यंत गोटे पर गोटे घूर्णिबलय सृष्टि रहिथारु यह लघुचाप रूप नेबार संभावना रहिछे। तेबे पश्चिम केन्द्र बंगोपसागर और संलग्न आंध्र प्रदेश उपकूल उपरे रहिथुवा घूर्णिबलय प्रभाव में गतकाली राज्य में दिन तमाम पाग काउड़िया रहिबा सहित वर्षा होइथिला। तेबे आज प्रबल वर्षा होइछे। आसंता 2 दिन राज्यर केतेक स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा होबार संभावना थिबा पानीपाग विभाग पक्षरु पूर्वानुमान कर जाइछे। तेबे आज राज्यर पाखापाखि 16 जिले में अति भयंकर बिजुली वर्षा सहित सतर्क सूचना जारी कर जाइछे। केन्दुझर, मयूरभंज, अनुगुल, ढेंकानाल, कंधमाल, नयगढ़, बौद्ध, गजपति, गंजाम, रायगड़ा, कोरापुट, मालकानगिरी, पुरी, खोर्धा, कटक एवं जगतसिंहपुर जिले में बिजुली घड़घड़ी सह भारी वर्षा होबार संभावना रही। आउ सेपटे वर्षा उबुटुब उत्तर भारत देशर विभिन्न स्थान में लगान वर्षा उत्तर प्रदेश विभिन्न जिले में वर्षा बढ़ाइला चिंता पुणी लगान वर्षा बढ़ाइला चिंता। उत्तर प्रदेश गाजियाबाद, नोएडा, आग्रा, अलीगढ़, कानपुर समेत विभिन्न अंचल में लगान वर्षा जारी रही। जनजीवन अस्तव्यस्त। आगामी 5 दिन जाए वर्षार प्रभाव विभिन्न जिले में देखादेव। सेहीपरि वर्षा कारण केउठी बन्या परिस्थिति सृष्टि होइछि तो आउ केउठी जलबंदी समस्या। वर्षा पानी रास्ताघाट में पूरी रहिथारु जनजीवन अस्तव्यस्त हो जाइछे। सेहीपरि यातायात मध्य भारी मात्रा रे प्रभावित होइछे। लोकंक घर मध्य पानी रे बुड़ी जाइछे। अत्याधिक वर्षा कारण 18 जनकर मृत्यु हो सारानी। यूपीर 14टी जिलार 247टी गाँ बन्या पानी रे प्रभावित होइछे। यार भितर उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री आकाश मार्गरू बन्या स्थितिर सर्वेक्षण करिसेंती। यहाँ सह प्रभावित जिलार जिलापाल को रिलीफ कार्यर सविशेष रिपोर्ट प्रस्तुत करने पई निर्देश दैछंती। सेहीपरि वर्षा को दृष्टि रखी यूपीर अधिकांश स्कूल को मध्य बंद रखा जाइछे। एपटे राज्य में आसंता काली ठारू बढ़िबो वर्षार परिमाण। भारी वर्षा नहीं सतर्क सूचना। भूस्खलन बड़ बड़ गछ उपुड़ी पड़िबा नहीं संभावना। सतर्क सूचना। सतर्क रुहंतु एवं सुरक्षित रुहंतु।